1 मंथ हुआ है उनकी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को और वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ उसमें से आ रही है। इसकी क्या वजह है? जबकि बैलेंस का भी कोई इशू नहीं है, कुछ भी नहीं है। व्यूअर्स देखें, ऐसा होता है कि जब आप ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन अपने पास लेकर आते हैं तो उसके जितने भी टूल्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना सुहेल एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज़ हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में। आप सबको खुशामदीद। तो व्यूअर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स आज का जो कमेंट है हमारे पास वो हमारे व्यूअर्स ने किया है हमसे कि उन्होंने अभी 1 मंथ हुआ है उनकी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को और वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ उसमें से आ रही है। इसकी क्या वजह है? जबकि बैलेंस का भी कोई इशू नहीं है, कुछ भी नहीं है। व्यूअर्स देखें, ऐसा होता है कि जब आप ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन अपने पास लेकर आते हैं तो उसके जितने भी टूल्स वगैरह होते हैं या पेच वगैरह होते हैं वो टाइट होते हैं। जैसे जैसे आप कोई चीज़ यूज़ करते जाते हैं तो वो पेच वगैरह और वो ड्रम वगैरह भी लूज होना शुरू हो जाता है और फिर इस तरह से एक नॉइस बनती है जिसे आप समझते हैं शायद ये किसी और वजह से है, जबकि ये नॉर्मल होता है। अगर होता ये है कि वैसे तो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन कोई नॉइस नहीं करती है, कोई शोर नहीं करती है, वो बस आराम से अपना जो है वर्क कर रही होती है। लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है जैसे 1 मंथ या 2 मंथ ओल्ड हो जाती है तो इसमें से थोड़ी सी आवाज़ आना शुरू हो जाती है। ऐसा लगता है कि शायद मशीन के अंदर कुछ गड़बड़ है। ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये नॉर्मल इशू होता है कि जब कोई चीज़ टाइट होती है तो वो नहीं आवाज़ करती, लेकिन जैसे वो कुछ थोड़ी सी यूज़ टू हो जाती है, जब आप यूज़ कर रहे होते हैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को तो यूज़ टू हो जाता है उसका ड्रम भी मूव करते करते, तो वो थोड़ी सी नॉइज़ देना शुरू होता है, बट इट्स नॉर्मल। लेकिन अगर कुछ ज़्यादा ही उसके अंदर से नॉइज़ आ रही है, जैसे कुछ अंदर डला हुआ है या कुछ अंदर बार बार उसके ड्रम को टचिंग कर रहा है कोई चीज़ अंदर, तो मे बी आप चेक करें कि अंदर पिन है या किसी शर्ट का बटन तो नहीं है या कोई जिप वगैरह तो नहीं है, जो इस तरह की चीज़ जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में जब आप कपड़े वॉश कर रहे हैं तो उसकी आवाज़ आ रही हो। अगर ऐसा है तो आप उनको जो है उन कपड़ों को आपने ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन से बाहर निकालना है। मे बी उनकी नॉइज़ आ रही हो आपको। अगर इस तरह का कुछ नहीं है तो इट्स नॉर्मल, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि कुछ ज़्यादा ही अनहोनी सी आवाज़ें आ रही हैं, मतलब कुछ अजीब सी आवाज़ें हैं, तो उसके लिए मैं आपको यही कहूँगी कि काइंडली आप जिस कंपनी की भी आपकी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है आप उस कंपनी के टेक्नीशियन को कॉल करके बुलवाएं, वो आपको चेक करके ज़रूर बताएगा। देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता होती हैं और आपको जो है क्या कहते हैं उनकी हेल्पलाइन सेंटर पे जाके जब आप उनके से हेल्प उनके टेक्नीशियन आकर चेक करते हैं तो वो ही ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि उस ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के साथ क्या प्रॉब्लम आ रही है। वैसे तो ये जो नॉइस आती है ये बिल्कुल नॉर्मल है, आपको परेशान होने की या घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। होप सो आपका ये डाउट जो है वो दूर हो गया हो और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हुई हो। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन क्लिक कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।